विक्की, हाँ? यार मौसम कितना मस्त हो रहा है ना। बहुत ही बढ़िया, क्या बारिश हो रही है, बढ़िया। सुनो, तुम्हारे लिए कुछ बढ़िया सा बना दूं क्या? अरे नहीं यार, क्यों? अरे पूरा दिन खराब हो जाएगा यार। पूरा दिन खराब हो जाएगा? व्हाट डू यू मीन बाय दिस? मतलब मैं कुछ अच्छा नहीं बनाती, मैं बढ़िया नहीं बनाती? अरे बढ़िया बनाती हो इसीलिए तो दिन खराब हो जाएगा। यार कहाँ की बात कहाँ ले जाते हो तुम यार? अरे तू, यहाँ की बात यही है यार। तुम सबसे बढ़िया क्या बनाती हो? क्या? मुंह। अब तुम मुंह बना लोगी तो दिन तो खराब होगा ही ना।